अस्सलाम वालेकुम। अफान असगर इलेक्ट्रिक वर्क यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। दोस्तों, आज हम गीज़र को इंस्टॉल करेंगे, इंस्टेंट गैस गीज़र को। सबसे पहले हम ये गैस वाली नोज़ल लगाते हैं। इसके अंदर ये रबड़ की वाशल जो है ये रख के जहाँ पे गैस लिखा हुआ है उधर लगा देंगे। इसको अच्छी तरह से टाइट कर देंगे और इसके बाद ये वाला एक पाइप लेंगे और इसके अंदर भी वाशर रख के ये इधर लगा देंगे। ये हम हार्ट जिधर लिखा हुआ है गर्म पानी जिधर से आना है उधर लगा देंगे। और दूसरा वाला पाइप जो है इसको जहाँ पे इनलेट लिखा हुआ है ठंडा पानी जिधर से गीज़र के अंदर जाना है वहाँ पे लगा देते हैं। तो इसके बाद दोनों पाइपों को अच्छी तरह से टाइट कर लेंगे। ये हमारी पीपीआरसी की वायरिंग हुई है और ये 32 बाई पौनी के एल्बो लगे हुए हैं और वो नीचे गैस का पॉइंट है। अब हमने ये पौनी का बैरल निप्पल लगाया और इसके आगे आधी पौनी की एल्बो लगा दी है। इनको टाइट कर देंगे दोनों को और उसके बाद ये गैस वाला जो है हमारा कनेक्शन इधर हैंडल वाल लगा लेते हैं। हैंडल वाल को टाइट कर देते हैं, ऊपर नोजल लगाते हैं, गैस नोजल। और अब जो ठंडा पानी है राइट साइड पे इसमें टी काग लगा लेंगे कि कभी खुदा न खास्ता गीज़र उतारना पड़े, ख़राब हो जाए तो इधर से हम टी काग से पानी बंद करके गीज़र उतार सके। तो ये अच्छी तरह से टाइट कर लेते हैं दोनों को। और गर्म पानी गर्म साइड पे उल्टी साइड पे हम ऊपर एक बैरल निप्पल लगा देंगे। इसके ऊपर वो जो गीज़र का पाइप है वो लग जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं हमने गीज़र को दीवार के साथ लगा दिया, हैंग कर दिया इसको। तो पाइप भी हमने दोनों इसके लगा दिए हैं। ये वाला पाइप जो है ठंडे वाला हमने नीचे टी काग के साथ ये आप देख सकते हैं हमने लगा दिया ठंडे पानी के साथ। और ये गर्म वाला जो है उल्टे हाथ वाला ये गर्म वाला ये भी हमने इधर टाइट कर दिया। और ये हमने रबड़ का पाइप लगा के नीचे जो गैस का कनेक्शन है उधर पाइप चढ़ा दिया, ये आप देख सकते हैं। तो अब हम इसको ऑन करते हैं। सेल हमने इसके अंदर डाल दिए हैं तो इसको हार्ट वाली साइड पे कर देंगे। तो हमारा गीज़र जब हम टूटी खोलेंगे तो हमारा गीज़र ऑन हो जाएगा। जी, तो इतना सा काम है, आप खुद गीज़र लगाएं। ये सारी मालूमात इसके ऊपर लिखी हैं। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।